और आप लोग देख रहे हैं मेरा JCB लाइव 2.0 यूट्यूब चैनल। और अभी जो है मैं जा रहा हूँ, एक गाड़ी फंस गया उधर, एक ट्रैक्टर नदी में डूब रहा है, मतलब उधर फंस गया है। तो अभी वहाँ जा रहा हूँ वो ट्रैक्टर उठाने के लिए। तो आप लोग साथ में है, मैं जाकर सब कुछ दिखाएंगे आपको। नदी जो है ना, इधर जो हम लोग तो नदी में काम करते हैं, आप लोगों को तो पता है। इस नदी के अंदर वो जो गाड़ी है ना, एक ट्रैक्टर फंस गया, तो उसका शायद इंजन डूब जा रहा है। तो अभी हम जा रहे हैं उधर उठाने के लिए। तो साथ रहे, सब पूरा दिखाएंगे।